आज दूसरा दिन है पक्षियों के लिए पानी रखने का छत के ऊपर। तो मैं सुबह उठकर फ्रेश होकर चला जाता हूँ छत पर देखने के लिए कि पानी पिया है फिर नहीं पक्षियों ने। तो देखा था कि थोड़ा सा पानी पिया है पक्षियों ने और बाकी नहीं पिया है, तो मैं उस पानी को फेंक देता हूँ, दूसरा पानी लेने के लिए नीचे चला आता हूँ। गाइस आप लोग भी रखिए पक्षियों के लिए पानी अपनी छत के ऊपर या फिर कहीं भी, जिससे वो पी सके, उनको प्यास लगे। फिर मैं पानी भर के नीचे से पानी भर लेता हूँ पाइप से, और पानी कुछ ज्यादा ही हो गया था तो मैं पौधों में पानी डाल देता हूँ। फिर इसके बाद पानी लेकर मैं चला जाता हूँ छत पर और छत पर जाकर रख देता हूँ। और आप भी रखिए पानी इनके लिए और सब्सक्राइब कर दीजिए।